हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली बहुत ही क्विक एंड आसान पास्ता की रेसिपी। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने पास्ता कुछ वेजिटेबल्स के साथ बॉईल कर लिया है। जैसे ही पास्ता कुक हो जाए, हमने सेम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाला है अदरक लहसुन, फिर उसमें ऐड किया है पास्ता, थोड़े से वेजेस। इसे हम हल्का सा सॉटे कर लेंगे। फिर ऐड करेंगे थोड़े से मिक्स हर्ब, थोड़ा सा 1 टेबल स्पून मेयोनीज, हाफ टेबल स्पून केचप, तीखापन के लिए ब्लैक पेपर, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें लंबे समय तक सॉफ्ट रखने के लिए हम ऐड करेंगे थोड़ा सा बटर, थोड़ा सा दूध, थोड़ा सा मोज़रेला हमने इसमें ऐड किया है। इसे गाढ़ा होने तक पका लेंगे। एंड में हम सॉल्ट एडजस्ट कर लेंगे। और ये देखिए, झटपट 5 मिनट में हमारा पास्ता रेडी है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए।